आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि सिद्धू मूसेवाला अपनी लास्ट बर्थडे में क्यों रो रहे थे। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें। जैसा कि आप सब जानते हैं कि सिद्धू मूसेवाला अब हम में नहीं रहे, पर सिद्धू मूसेवाले के गाने और सिद्धू मूसेवाला का प्यार उनके फैंस के दिलों में हमेशा जिंदा रहेगा। और कहते हैं ना कि लेजेंड्स नेवर डाई, तो ऐसे ही सिद्धू मूसेवाला हमेशा अपने फैंस के दिलों में जिंदा रहेंगे। आप सब ये भी जानते हैं कि 11 जून को ही सिद्धू मूसेवाला की बर्थडे होती है और ये 11 जून उनकी बर्थडे का दिन आने वाला है। बट अब वो अपने फैंस के साथ, अपनी फैमिली के साथ ये दिन सेलिब्रेट तो नहीं कर पाएंगे, लेकिन वो अपने पीछे कुछ ऐसी यादें छोड़ गए हैं जिनको याद करके फैंस हमेशा उन्हें याद करते रहेंगे। सिद्धू मूसेवाला की लास्ट बर्थडे पर उनके फैंस उनके घर पर उनके साथ ये बर्थडे सेलिब्रेट करने पहुंच गए थे। सिद्धू मूसेवाला बिल्कुल भी बाकी सेलिब्रिटीज की तरह नहीं है, जहां पर वो ना अपने फैंस से मिले और ना उनके साथ सेलिब्रेशंस की। सिद्धू मूसेवाला ने अपने फैंस के साथ मिलकर लगभग 2000 केक काटे थे। सिद्धू मूसेवाला अपने फैंस के साथ बिल्कुल घुल मिल जाते थे और उनके साथ बिल्कुल दोस्तों जैसा व्यवहार करते थे। सिद्धू मूसेवाला के फैंस जब उनके घर इतनी बड़ी तादाद में आए और उन्होंने उनके पेरेंट्स के साथ भी वैसा ही अच्छा सलूक किया, उनके पांव छुए, उनको प्यार दिया, तो ये सब देखकर सिद्धू मूसेवाला रो पड़े। सिद्धू मूसेवाला को अपने पेरेंट्स से ज्यादा किसी से इतना लगाव नहीं था और जब उन्होंने देखा कि उनके फैंस ने उनको इतना प्यार दिया है तो साथ में उनके पेरेंट्स को भी इतना प्यार दिया है, तो सिद्धू मूसेवाला रो पड़े। उनकी आंखों में आंसू आ गए। इस वीडियो में हम देख सकते हैं कि वो रो रहे हैं, वो अपनी आंखों से आंसू साफ कर रहे हैं, क्योंकि ये खुशी के आंसू थे और वो खुश हो रहे थे कि वो इतने फेमस हैं तो उनके पेरेंट्स को भी इतनी ही इज्जत मिलती है और उनको इतने अच्छे फैंस मिले हैं जो उनके पेरेंट्स का भी इसी तरह ख्याल रखते हैं। हम चाहते हैं कि उनके फैंस आगे भी उनके पेरेंट्स का इसी तरह साथ देते रहें, क्योंकि इस समय उन्हें हमारे साथ की सबसे ज्यादा जरूरत है। आप सिद्धू मूसेवाला का इमोशनल व्यवहार देखकर कैसा फील कर रहे हैं हमें कमेंट्स में बताना ना भूलिएगा।